अच्छा गाइस हेलो। तो फिर मैं अपनी शॉर्ट्स की शूटिंग कर रही थी और पता है क्या हुआ अरे आपको एक चीज़ दिखाती हूँ, ये हमेशा किसका नाटक है, अभी दिखाती हूँ, अभी देखिए। तो अभी इधर देखो क्या हुआ। मम्मी छोड़ के चली गई। मम्मा छोड़ के चली गई? हाँ। ये इसलिए रो रही है क्योंकि मम्मा इसको छोड़ के चली गई बाजार। कुछ भी यार, इसके नाटक हमेशा के हैं। अब चलिए हम लोग अपनी शूटिंग कंटिन्यू करते हैं, इस पर कोई ध्यान नहीं देगा। जाओ तुम खेलो बाबू, ठीक? दीदी क्या हुआ? तो जाओ करो ना, बिस्तर गीला करना चाहती हो क्या? जाओ जल्दी, दरवाजा बंद कर दियो। चलिए गाइस इसका पीछा करते हैं।